टॉपिक ऑफ नंबर्स दैट इज HCF एंड LCM. HCF क्या होता है भाई? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर. LCM क्या होता है? लीस्ट कॉमन मल्टीपल. राइट, दैट मीन्स HCF का मतलब है कि किसी दो या तीन या टू और मोर देन टू बोल लेते हैं, टू और मोर देन टू नंबर्स का जो सबसे बड़ा फैक्टर है, जो सभी का फैक्टर है और सबसे बड़ा है, वो वैल्यू हो गई लीस्ट कॉमन मल्टीपल. जितने भी नंबर्स गिवन हैं उन सबका मल्टीपल होना चाहिए, लेकिन सबसे छोटा मल्टीपल होना चाहिए. बिल्कुल बेसिक से समझते हैं HCF LCM निकालते कैसे हैं. कुछ रैंडम वैल्यूज लेते हैं. लेट्स से हमने लिया 8, 12 एंड 20. लेट्स से दीज आर द वैल्यूज दैट वी हैव टेकन. राइट, अब जब अपने को HCF निकालना होता है, व्हाट विल बी डूइंग इज वील बी डूइंग प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ ऑल थ्री. राइट, 8 का क्या होगा? 2 पावर 3 होगा. राइट, 12 का क्या होगा? 2 पावर 2 मल्टीप्लाइड बाय 3 पावर 1. एंड 20 का क्या होगा? 2 पावर 2 मल्टीप्लाइड बाय 5. करेक्ट. सो दीज आर द प्राइम फैक्टराइजेशन. अब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर के लिए जो भी सबसे मिनिमम पॉसिबल वैल्यूज हैं, जैसे मेरे पास 2 एक प्राइम फैक्टर अवेलेबल है. राइट, 2 की मिनिमम पावर मेरे पास क्या अवेलेबल है? 2 अवेलेबल है. 3 है मेरे पास एक प्राइम फैक्टर, बट 3 की मिनिमम पावर क्या है? 0 है. क्यों? क्योंकि यहां पे 3 नहीं है, यहां पे 3 नहीं है. यहां पे भले 3 पावर 1 है, बट दैट इज नॉट द मिनिमम. यहां पे टेक्निकली एक 3 पावर 0 आया हुआ है, यहां पे भी 3 पावर 0 आया हुआ है. करेक्ट. सो 3 पावर 0 और 5 भी मेरे पास अवेलेबल है. मतलब आपको करने की जरूरत नहीं है, एक एग्जांपल के तौर पे समझा रहा हूं कि 5 की भी लोएस्ट पावर जो अवेलेबल है वो 0 अवेलेबल है. तो ये कौन सा नंबर हुआ? 2 पावर 2 4 इंटू 1 इंटू 1, दैट इज 4 इज योर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर बिटवीन दीज थ्री वैल्यूज. सिमिलरली जब आपको LCM निकालना होगा तो LCM के लिए आप सारे फैक्टर्स लोगे और उनकी हाईएस्ट पावर लोगे. तो हाईएस्ट पावर क्या है भाई? 2 की हाईएस्ट पावर 3 है, 3 की हाईएस्ट पावर 1 है, 5 की हाईएस्ट पावर 1 है. तो मेरा वैल्यू क्या हो जाएगा? 2 पावर 3 8 इंटू 3 इंटू 5, दैट इज 8 3 24, 24 5 120. सो 120 आपका जो है लीस्ट कॉमन मल्टीपल हो जाएगा. राइट, सो दिस इज द मैनर इन विच यू कैलकुलेट. अब इसके बाद हमको ये भी समझना होगा कि HCF और LCM हम अपने फ्रैक्शंस का किस तरीके से निकालते हैं. राइट, तो फ्रैक्शंस का भी जो है HCF LCM निकाला जाता है. एंड समटाइम्स डायरेक्ट क्वेश्चन आपके स्पेशली एनमैथ स्नैप जैसे पेपर्स में पूछे जा सकते हैं. ठीक है, तो HCF ऑफ फ्रैक्शंस, HCF ऑफ फ्रैक्शंस. राइट, तो इसका जो फॉर्मूला होता है, जो डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, दैट इज HCF ऑफ numerators, HCF of numerators divided by LCM of denominators, LCM of denominators. Right, HCF of numerators divided by LCM of denominators. Similarly LCM of fractions अगर हमको निकालना हो, LCM of fractions, in that case our formula is LCM of numerators divided by HCF of denominator. करेक्ट. एग्जाम्पल के तौर पे समझने की कोशिश करते हैं. लेट्स से वी हैव अ फ्यू फ्रैक्शंस. लेट्स से अपने पास कुछ फ्रैक्शंस हैं. दोस फ्रैक्शन वैल्यूज आर 2/5, 3/9 एंड 4/7. लेट्स से ये वैल्यूज मेरे पास अवेलेबल है. राइट, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट और बेसिक रूल होता है दैट टू कैलकुलेट द फ्रैक्शंस must be converted to simplest form. Simplest form में convert करने के बाद ही you will be calculating your HCF or LCM for these fractions. That similarly, this simply means that my 3/9 will not be 3/9, it will turn into a 1/3. Correct? अब जब मेरे को इसका HCF निकालना है तो HCF ऑफ न्यूमरेटर लेना होगा. 2, 1 और 4 का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है भाई? 1 ही होने वाला है. 3, 5 और 7 का मेरा लीस्ट कॉमन मल्टीपल क्या होने वाला है भाई? 3 और 5 का कॉमन मल्टीपल होता है 15. 15 और 7 का लीस्ट कॉमन मल्टीपल होता है 105. दिस विल बी द करेक्ट आंसर. करेक्ट. और जब हमको इन्हीं का LCM निकालना है, इट विल बी LCM ऑफ न्यूमरेटर्स. तो लीस्ट कॉमन मल्टीपल ऑफ 1, 2 एंड 4 इज 4. 4 तीनों के टेबल में जाता है. हाईएस्ट कॉमन फैक्टर ऑफ 1, 3 एंड 7 इज 1 एंड दैट इज व्हाई 4 इज गोइंग टू बी माय LCM. राइट,
And this is a very important part, that the fraction must be converted into the simplest form, otherwise you will be getting a wrong answers, right? So hope this part is clear. Let's move to the next topic.